अभी ये लाइटिंग शाइटिंग जो है वो रात में ऑन होगी। क्या होया कहना सी मैं वाम लू खाना ना यार मेरे अंदर कम हो गया तुम सबका अनदर व्लॉग के अंदर अंदर। समझ रहे हो आप? समझ रहे हो? हेलो एवरीवन एंड वेलकम बैक टू अनदर व्लॉग। फर्स्ट ऑफ ऑल सब्सक्राइब माय यूट्यूब चैनल। और आज आईएलएम कॉलेज के अंदर बॉनफायर है और चल के अभी आप लोगों को दिखाते हैं सामान वगैरह। ये जी सेटअप अभी तैयार हो रहा है रात के लिए। ये सर सीईओ साहब अभी ये लाइटिंग शाइटिंग जो है वो रात में ऑन होगी। रात में यहाँ पे माहौल बनेगा मज़े मज़े का। डीजे शीजे आए बैठे हैं। और फर्स्ट पहले आपको लोगों को बता दूँ ये गर्ल्स का है अभी आज और कल बॉयज़ का है। ये रात को सजेगा भाई। यार अभी जो है मैं रात में आऊँगा यहाँ पे। अभी मैंने सैलून पे जाना है क्योंकि अभी मैं इन लोगों को तैयार करने आया था, सीईओ साहब को और टीचर्स को। तो अभी जो है मैं रात को आऊँगा यहाँ पे, आप लोगों को रात में यहाँ का लोग दिखाएंगे। अभी चल के उधर सैलून चल के आप लोगों को उधर व्यू दिखाते हैं। देखें इतने बड़े बाल करवा के ना अब ये कटवाने लगा। 7 महीने की इसकी मेहनत है। बिफोर इसका बिफोर और आफ्टर बनाएंगे। इतने बड़े बाल भाई जा रहे हैं बाबर के। बिल्कुल कम काटोगे? कम क्यों काटू भाई? चलो भाई ओए बाबर नुकसान करते हैं यार बालों का। ओए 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 बाबर यार स्टाइलिंग के बाद दिखाएंगे। भी बंद कर। बहुत बैड सीन हो गया यार। शीशा टूट गया है। बहुत बैड सीन हुआ है बाबर। तेरी वजह से शीशा टूट गया है। पता नहीं यार ये कैसे टूट गया। तेरी बददुआएं लगी हैं बस और कुछ भी नहीं है। तेरी बददुआ की वजह से ना सब कुछ हो गया। भाई सैलून पे आते इस प्यारे से बच्चे की हमने कटिंग की है और अब जो है वो इस तरह से लग रहा है। क्या लग रहे हो? इधर देखिए ज़रा। हाय यार मेरे The next day. सर्दी तो तकरीबन चली गई थी और अब देखो ये दोबारा से धुंध कैसे हो गई है यार। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ के भाई सैलून खोलो। अबे इसको ऐसे खोलते हैं, ये देख ऐसे। आए हाय हाय ये क्या भाई अंधेरा हुआ है। ऐसे ऐसे और ऐसे। हाँ गई हुई सर्दी आप लोगों को दिखाएं। गई हुई सर्दी पहन दी सीरी वापस आ गई है। आए आज इतनी ठंड हुई है ना बहुत ज़्यादा। बस आपकी कटिंग का बिफोर और आफ्टर करेंगे। ओके दूध भी खा रहे हैं अपनी पब्लिक में। अच्छा कि तू चिट्टा होया कहना सी मैं वाम लू खाना ना एडिटिंग च ना कमाल कर दी हो। नहीं एडिटिंग सिंपल करेंगे। मैं कोई वो मीम शीम नहीं बनाऊंगा तेरे बनेगी कि देते इब्रार पे तेरे मीम बननी है। ओके तेरे पीछे स्क्रीनशॉट ले लूँगा मैं इसे। खैर यार अभी खाना शाना खाते हैं। बिरयानी शरानी आई है अभी। बिरयानी शरानी मुकाते हैं इसको। भूख लगी हुई थी यार। हाय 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 कमेंट सेक्शन में बताना बिरयानी किस किस की फेवरेट है। मेरी तो बहुत फेवरेट है यार। बहुत मनुष्य लग रहे हो, मत करो, रहने दो। इसकी सिंगिंग देखो। क्या रिप्लाई था तेरा अमर। लिरिक्स भूल गए हैं भाई। लाइक और सब्सक्राइब कर देना। अपनी फूफी का फ़ोन उठा के, अपनी नानों का, अपनी अम्मी का,
भाई का, अपने खाला का, अपने चच्ची का, ताई का, सबका, पूरे खानदान का उठा के चैनल को सब्सक्राइब कर दे। मुझे नहीं पता, जैसे मर्जी हो जाए, लेकिन चैनल को सब्सक्राइब करना है। अब मैं जा रहा हूँ। अल्लाह हाफिज़।